हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बनाएंगे एक लकड़ी का मास्क। तो सबसे पहले हम लकड़ी ले लेंगे और उसके बाद उस लकड़ी के ऊपर एक अच्छा सा ड्रॉ कर लेंगे। ड्रॉ करने के बाद उस ड्रॉ के लाइन के हिसाब से हम उसको अच्छी तरह से काट लेंगे और देखेंगे कि मास्क का सब डिजाइन अच्छे से उभर के आ पाए। तो उसके लिए हम धीरे धीरे से उस सब डिजाइन को अच्छे से काट लेंगे और फिर उसके बाद आंखों में रंग लगा देंगे और बाकी का भी रंग से लगा देंगे और फिर से हम उसको अच्छी तरह से पॉलिश कर लेंगे। और देख सकते हैं हमारा बेहतरीन मास्क बनके रेडी हो गया है।